अस्सलाम वालेकुम जी। SSER चैनल में खुश आमदीद जी। हमारे पास आज एक चाइना की LED टेलीविज़न आया है। इसको देखते हैं जी कि क्या फॉल्ट है और उसको कैसे रिपेयर करना है। अभी इसको प्लग इन करके देखते हैं 220 वोल्ट में। दो सौ बीस वोल्ट में हमने लगा दिया है जी। इसकी रेड LED ग्लो कर रही है। अभी रिमोट से इसको ऑन करते हैं जी। ऑन नहीं हो रही जी। देखें, जब भी हम रिमोट से इसको दबाते हैं ये लाइट ब्लू होके ऑफ हो जाती है। ये देखें, इसकी लगता है सप्लाई में मसला है। इसकी सप्लाई जो है वोल्टेज पूरी नहीं दे रही, वो बैठ जाती है, डेड हो जाती है। तो अब हम इसे जल्दी से खोल लेते हैं और फिर देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है और उसको कैसे फिक्स करना है। LED को हमने खोल लिया है जी। तो अब इसको देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। सबसे पहले तो इसके जैक को उतारे, ध्यान से LVDS जैक को उतार दें। इसके बाद जी इन्वर्टर जैक से उतारें। इस पैनल को साइड में रख दें। इसमें बहुत ज़्यादा मिट्टी और जाली लगी हुई है, इसको साफ़ कर लेते हैं जी, फिर आपको दिखाते हैं। LED को हमने साफ़ कर लिया है जी। अब इसका दिखाते हैं इसका प्लग को इसी 220 मिनट में और चेक करते हैं। जल्दी ग्लो होने लगी है जी। अब हम इसके वोल्टेज को चेक करेंगे कि क्या प्रॉब्लम है, जॉन क्यों नहीं हो रही। इसको हमने 20 वोल्ट पे सेट किया है जी, DC पे। यहाँ पर वोल्टेज चेक करते हैं जी। 12 वोल्ट जा रहे हैं बिल्कुल। लेकिन अब हम इसको ऑन करके देखेंगे कि जब हम इसको ऑन करते हैं जहाँ पर 12 वोल्ट जाते हैं या कम हो जाते हैं। तो हम इसको रिमोट से ऑन करते हैं जी। ये देखें, जब इसको ऑन करते हैं तो वोल्टेज ड्रॉप हो जाते हैं 10 पे आ गए। जब इसको ऑन करते हैं हम, ये देखें वोल्टेज ड्रॉप हो जाते हैं, सप्लाई डेड हो जाती है। इसी वजह से ऑन नहीं हो रही LCD। तो अब हम इसको चेक करेंगे, इसके मेन पावर बोर्ड को, सप्लाई को। इसको खोल कर देखते हैं क्या मसला है, तो आपको दिखाते हैं। इसको हम अब जल्दी जल्दी से खोल लेते हैं जी।
इसको हमने खोल दिया जी। अभी आपको दिखाते हैं। इस पावर मॉड्यूल को हमने खोल लिया जी। इसको करते हैं बाहर। ये जैक इसका उतार देंगे। ये जैक भी उतार दें। ये है जी हमारा पावर मॉड्यूल। इसी में फॉल्ट है जी, इसकी वजह से वोल्टेज ड्रॉप हो रहे हैं और जी ऑन नहीं हो रही। इसको गौर से देखना है जी पहले, इसमें कुछ चीज़ जली तो नहीं लग रही है आपको। तो ये कैपेसिटर जला हुआ लग रहा है जी, यहाँ से निकला है बाहर, तो इससे कोई फॉल्ट होगा। अभी इसको देख लेते हैं जी। जब पिन को आप बता रहे हैं ये नीचे लगी हैं जो शॉर्टेज के लिए होती हैं, ये हमने उतार दी जी। इसको साफ करें जी ब्रश से। इसको आप मीटर से चेक कर लें जी। ये हमारा मीटर कंटिन्यूटी पे है इस वक्त। ये देखें, इसको चेक करें जी। ये देखें, ये शॉर्ट बता रहा है जी। इसको बाहर निकाल के देखेंगे। इस कैपेसिटर को बाहर निकालते हैं जी। इसको बाहर निकाल के चेक कर सकते हैं जी आप। ये कैपेसिटर डेड है जी, नहीं बिल्कुल ओके नहीं है जी। इसको रिप्लेस करना पड़ेगा। ये 16 वोल्ट 1000 यूएफ का कैपेसिटर है। अब इसको रिप्लेस करते हैं जी। ये हमारा नया कैपेसिटर, इसको भी चेक कर लेते हैं। ये बिल्कुल ओके है जी, ये आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। ये देखें, अब इसको लगाते हैं जी, फिर चेक करते हैं। तो ये कैपेसिटर 35 वोल्ट 1000 यूएफ में है जी। ये 16 वोल्ट से कम नहीं होना चाहिए, कम होगा तो ये जल जाएगा। अभी इसको लगाते हैं जी। कैपेसिटर को हमने लगा लिया है जी। अब इसको सोल्डर कर रहे हैं। जिससे सोल्डर कर देंगे इसको। इनके अधूरी बार को काट देंगे। अब इसको लगा के चेक करते हैं जी, फिर आपको दिखाते हैं।
मेन बोर्ड को हमने लगा लिया है जी, इसकी लीड्स भी लगा दी हैं, इसका प्लग भी लगा दिया है जो लाइट ग्लो कर रही है। अब इसके वोल्टेज चेक करते हैं जी और फिर इसको ऑन करके देखेंगे। जी जिसके वोल्टेज आपके सामने आ रहे हैं 12.27। इसको ऑन करके देखते हैं जी। ये देखें जी अब इसके वोल्टेज बिल्कुल ठीक है 12.12 और जॉन हो चुकी है जी। अब ये ठीक हो चुकी है। अब आपको दिखाते हैं जी इसका पैनल लगा के, फिर आपको चेक कराते हैं। अब इसके पैनल को लगाते हैं जी, जैसे था वैसे लगा देंगे इसकी जग्स को। ये लग गया जी। इसका एलईडी से जग है, इसको भी ध्यान से लगाएं, इसको उल्टा ना लगाएं वरना आपका पैनल जल सकता है। उल्टा भी लग जाता है जी। ये लग गया जी। तो अब इसको ऑन करके देखते हैं जी ऑन हो रही है कि नहीं। जी इसकी एलईडी ग्लो कर रही है जी। इसको ऑन करके देखते हैं। जी ऑन हो चुकी है जी, बिल्कुल ओके है। ये देखें अब हम इसको फिट कर देंगे जी और फिर देखते हैं जी, आपको दिखाते हैं। बिल्कुल ओके है जी, वर्क कर रही है। लो जी हमारी एलसीडी बिल्कुल ओके हो चुकी है जी। अब इसको ऑन करके देखते हैं जी। जी ऑन हो गई है जी। तो वाह जी हमारी एलसीडी बिल्कुल ओके हो चुकी है जी। इसके जो पावर फॉल्ट था वो इंशाल्लाह फिक्स हो गया है जी। मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन बिल को भी दबा दें ताकि हमारी तमाम वीडियो बर वक्त आपको मिलती रहें। और हमारा वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक और कमेंट्स करें। और अगर ये अच्छी सी वीडियो तक के लिए जी हम आपसे चाहते हैं जी, अल्लाह हाफिज़।